हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबकी अच्छे और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो आप लोगों ने बहुत सारा कमेंट किया है, एक रिक्वेस्ट किया है इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाने के लिए। तो मैं सोच ही रही थी कि कुछ दिन उससे थोड़ा सा बिजी थी, तो हो गया, बहुत दिन हो गया कि मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही थी। तो फिर आज फिर से एक वीडियो लेके आए हैं आप लोगों के लिए। और अभी तो सर्दी का मौसम भी चल रहा है और सच में गाइस मेरा थोड़ा सा खाँसी जो है वो सच में रियली हो रहा है। तो चलिए इस टॉपिक के ऊपर ही वीडियो बनाएंगे। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।